أن تدخلني ربي الجنة هذا أقصى ما أتمنى أن تدخلني ربي الجنة هذا أقصى ما أتمنى وتهبني الدرجات العليا يا ذا المنة يا رب يا ذا المنة يا رب لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا القوة يا مولى لا حول ولا قوة إلا بك يا ذا القوة يا مولى فأعن واصرف عني الجهل يا ذا المنة يا رب يا ذا المنة يا رب أن تدخلني ربي الجنة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں ہم اس کی تعریف کرتے ہیں اور اس سے مدد اور معافی طلب کرتے ہیں ہم پناہ مانگتے ہیں اللہ عز و جل کی خود کی برائیوں سے اور تمام برے کاموں سے جسے بھی اللہ کی ہدایت ملے اسے کوئی بھی گمراہ نہیں کر سکتا اور جسے اللہ نے گمراہ کیا اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا اور ہم گواہی دیتے ہیں کہ عبادت کا حقدار صرف اللہ تعالیٰ ہے اور کوئی اس کا شریک نہیں اور گواہی دیتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور رسول ہیں اللہ اپنی سلامتی بھیجے اپنے آخری رسول پر اور ان کے اہل و عیال پر اور ان کے صحابہ کرام پر رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جز 27 سورہ الزاریات آیت نمبر 31-60 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پچھلے پارے میں ہم پڑھے تھے ابراہیم علیہ السلام کے پاس کچھ فرشتے انسانی شکل میں آتے ہیں اور ایک علم والے لڑکے کی بشارت دیتے ہیں پھر ابراہیم علیہ السلام نے کہا تو کیا قصہ ہے تمہارا اے فرشتوں یعنی اس خوشخبری کے علاوہ آپ کے آنے کا اور کیا مقصد ہے ابراہیم علیہ السلام فرشتوں سے پوچھتے ہیں انہوں نے کہا بے شک ہم بھیجے گئے ہم مجرم قوم کی طرف مجرم قوم سے مراد یہاں پر لوط علیہ السلام کی قوم کی طرف وہ بھیجے گئے ہیں ان کو مجرم قوم کیوں کہا گیا ان کا جرم کیا تھا لواطات تھا لواطات یعنی ہومو سیکشوالٹی میں وہ لوگ مبتلا تھے تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ لوگ عذاب لے کر اس قوم کی طرف جا رہے ہیں تاکہ ہم بھیجے ان پر پتھر مٹی سے یعنی ہم عذاب لے کر آئے ہیں پتھروں کی بارش برسانے کے لیے آئے ہیں فرشتے نے کہا فرشتوں نے ابراہیم علیہ السلام سے کہا نشان لگے ہوئے تیرے رب کے یہاں حد سے بڑھنے والوں کے لیے یعنی قوم لوط جو ہے حد سے بڑھ گئی تھی بے حیائی میں فحشائی میں اور ہومو سیکشوالٹی میں تو ان لوگوں کو پتھروں کی بارش برسانے کے لیے عذاب برسانے کے لیے یہ لوگ آئے تھے اور ایک ایک پتھر پر ان کا نام لکھا ہوا تھا جن مجرموں کے اوپر ان کو گرنا تھا ایسے نشان لگے ہوئے پتھر تھے وہ تو نکال لیا ہم نے جو کوئی اس میں تھا مومنوں میں سے یعنی مومنوں کو بچا لیا گیا اور مجرموں کو عذاب میں ہلاک کر دیا گیا تو نہ پایا ہم نے اس میں سوائے ایک گھر کے مسلمانوں میں سے یعنی اس بستی میں ایک مسلمانوں کا گھر تھا ان کو بچا لیا گیا یہ گھر حضرت لوط علیہ السلام کا گھر تھا وہاں لوط علیہ السلام کی دو بیٹیاں تھیں جو ایمان لائی اور کچھ لوگ تھے جو ایمان لائے وہاں پر موجود تھے اس گھر میں ان لوگوں کو بچا لیا گیا اور چھوڑ دی ہم نے اس میں ایک نشانی ان لوگوں کے لیے جو ڈرتے ہیں دردناک عذاب سے جو
अजाब इलाही से डरते हैं उनके लिए इसमें इबरत है, यानी इस खिस्से में लूत अलैहिस्सलाम के खिस्से में इबरत है उन लोगों के लिए। और मूसा अलैहिस्सलाम में यानी मूसा अलैहिस्सलाम के खिस्से में जब भेजा हमने उसको फिरौन की तरफ एक दलील के साथ खुली, मूसा अलैहिस्सलाम को फिरौन की तरफ भेजा गया दलील के साथ यानी नबुवत देकर, असा देकर, यद बैदा देकर उनको फिरौन के कौम की तरफ भेजा गया, तो वो फिर गया अपने कुव्वत के साथ और कहने लगा ये एक जादूगर है या मजनून है। फिरौन ने क्या किया, ईमान नहीं लाया, उनकी बातों को उनकी दलीलों को झुटला दिया। फिरौन ने मूसा अलैहिस्सलाम को झुटला दिया और उनको कहा कि ये तो जादूगर है, ये तो मजनून है, मजनून यानी पागल। तो पकड़ लिया हमने उसको और उसके लश्करों को, तो फेंक दिया हमने उनको समंदर में और वो मुलामत ज्यादा था, यानी फिर अल्लाह ताला जो है उनको अजाब से पकड़ लिया, बीच समंदर में फिरौन और उसके लश्करों को गर्क कर दिया। और आद में यानी आद के खिस्से में जब भेजा हमने उन पर बेखैर हवा को, यानी आद की कौम आद पर अजाब के तौर पर मुसलसल आंधी और बेखैर हवा अल्लाह ताला ने अजाब के तौर पर भेजा और ये अजाब 7 रातें और 8 दिन चली, ना छोड़ती थी किसी चीज को जिस पर आई मगर उसने कर दिया उसको बोसीदा हड्डियों की तरह। यानी ये इतनी जबरदस्त इतनी खतरनाक ये आंधी तूफान था, सबको उठा पटक पटक कर गिरा रहा था और सबको रेजा रेजा कर दिया ये हवा बेखैर हवा ने। और समूद में यानी समूद के हिस्से में जब कहा गया उनसे फायदा उठा लो एक वक्त तक, तो उन्होंने सरकशी की अपने रब के हुक्म से, तो पकड़ लिया उनको एक बिजली ने और वो देख रहे थे। तो ये कौम भी क्या है, अल्लाह की नाफरमानी की, रसूलों की नाफरमानी की और हद से बढ़ गए, सरकशी किए, तो अल्लाह की तरफ से अजाब आया। और अजाब किस तरह आया, 3 स्टेजेस में आया इस समूद कौम समूद पर। आसमान से बिजली गिरी कड़का और चीख आई और जमीन से जलजला हुआ, तो इस तरह ये लोग जो है हलाक हो गए, आसमान और जमीन से अजाब आया इनके ऊपर। तो ना उनको इस्तेतात थी खड़े होने की और ना थे वो बदला लेने वाले, यानी अल्लाह के अजाब से ये अपने आप को बचाने के इस्तेतात में नहीं थे, इतना जबरदस्त अजाब जमीन से और ऊपर आसमान से, तो सोचिए कितना खतरनाक वो मंजर होगा। और कौम नूह इससे कबल बेशक वो थे फासिक लोग, यानी कौम नूह ने भी क्या है अल्लाह की नाफरमानी की और वो लोग हदों को तोड़ दिए, फासिक लोग। और आसमान बनाया हमने उसको अपनी कुव्वत से और बेशक हम अलबत्ता वुसअत देने वाले हैं, और जमीन को बिछाया हमने उसको तो कितने अच्छे बिछाने वाले हैं। यानी यहाँ पर कहा जा रहा है कि आसमान और जमीन जैसे अनोखी चीजें अल्लाह ने बनाई है, तो सोचिए वो कितने कुव्वत वाले और ताकत वाले हैं। और हर चीज में से बनाए हमने जोड़े ताकि तुम नसीहत पकड़ो। अल्लाह ताला हर चीज को जोड़ों में बनाया है, इंसानों को, परिंदों को, चरिंदों को, पौधों को, और हर चीज को, जैसे आसमान है तो जमीन है, सफेद है तो काला है, गर्म है तो ठंडा है, इस तरह हर चीज को जोड़ों में बनाया अल्लाह ताला ताकि तुम नसीहत पकड़ो। इसमें नसीहत क्या है, जैसे कि अब देखिए आज तकलीफ है तो कल खुशहाली होगी, आज खुशी है तो कल गम हो सकता है, आज अंधेरों में है तो कल रोशनी में हो सकते हैं, आज गुमराही में है तो कल ईमान वाले हो सकते हैं। तो इसमें क्या है, नसीहत है, जो भी कोई भी चीज एक जगह टिकी होगी, टिकने वाली नहीं है, आज अंधेरा है तो कल रोशनी हो सकती है, आज तकलीफ है तो कल खुशहाली हो सकती है। बस दौड़ो तरफ अल्लाह की, बेशक मैं तुम्हारे लिए उसकी तरफ से डराने वाला हूँ खुल्लम खुल्ला। क्या बोल रहे हैं, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नेकी की तरफ दौड़ो, जो अल्लाह ने कलाम उतारा है कुरान की तरफ दौड़ो और उसको उसके अंदर समझो, उसके अंदर जो भी अहकामात है उसको समझो और उस पर अमल करने के लिए जल्दी करो, दौड़ लगाओ। और न तुम बनाओ साथ अल्लाह के कोई दूसरा इलाह, बेशक मैं तुम्हारे लिए उसकी तरफ से डराने वाला हूँ खुल्लम खुल्ला। इसी तरह नहीं आया उन लोगों के पास जो उनसे पहले थे कोई रसूल, मगर उन्होंने कहा जादूगर है या मजनून। यानी हर दौर में
हर दौर में रसूलों को जादूगर कहा जाता था, दीवाना कहा जाता था, मजनून कहा जाता था। हर दौर में ऐसा ही उन रसूलों के साथ रवैया पेश होता था। क्या वो एक दूसरे को इसकी साथ नसीहत कर गए, बल्कि वो लोग हैं सरकश। यहाँ पर कहा जाता है, क्या हर जनरेशन वाले अपनी नेक्स्ट जनरेशन वालों को इस बात की वसीहत कर गए कि कर अपने रसूलों की नाफरमानी करना और उनको जादूगर कहना, मजनून कहना। क्या ये हर कोई जो है वसीहत करके गया है, आप सब एक दूसरे के फुटस्टेप्स को क्यों फॉलो करते हो? पस मुंह मोड़ लो उनसे, पस नहीं आप जिन पर मुलामत की जाए। यहाँ पर कहा जा रहा है कि आपका जो काम था पैगाम पहुंचाना, और आपने जो है अपनी ड्यूटी, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी निभाई है। हिदायत देना तो अल्लाह के हाथ में है, आपको इसके बारे में पकड़ा नहीं जाएगा कि लोग क्यों नहीं ईमान लाए। इसकी पकड़ आप पर नहीं है, आप मुलामत किए नहीं जाएंगे। और नसीहत कीजिए, पस बेशक नसीहत फायदा देती है मोमिनों को। जो नसीहत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देते हैं वो मोमिनों को ही फायदा देती है। और नहीं पैदा किया मैंने जिन्नों को और इंसानों को मगर इसलिए कि वो इबादत करे मेरी। यहाँ पर इंसानों को जिंदगी देने का मकसद अल्लाह ताला बता रहे हैं। क्या है वो मकसद? अल्लाह ताला की इबादत करना। नहीं मैं चाहता उनसे कोई रिस्क, और नहीं मैं चाहता कि वो खिलाए मुझको। यानी अल्लाह ताला कह रहे हैं कि मेरी इबादत व इताअत का मतलब ये नहीं कि मुझे खाना और रिस्क खिलाया जाए और नजराने के तौर पर मेरे ऊपर रिस्क और खाना चढ़ाया जाए, जैसे कि दूसरे इलाहों के साथ होता है। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि बेशक अल्लाह वही रज़ाक है, कुव्वत वाला है, जबरदस्त है। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि मेरे पास तो रिस्क के खजाने हैं, जो मेरी इबादत करेगा तो उसी को फायदा होगा, मैं उसके रिस्क अता करूंगा। तो बेशक उन लोगों के लिए जिन्होंने जुल्म किया हिस्सा है मानिंद हिस्से के उनके साथियों के। यानी जिन लोगों ने भी जुल्म किया है, सरकशी की है, उन लोगों को बराबर उनका सजा मिलेगा, उनके हिस्से का सजा उनको बराबर मिलेगा। जिस तरह उनके पहले के कौमों को जिस तरह अजाब आया, उसी तरह उनका हिस्सा भी उनको मिलेगा। बस ना वो जल्दी करे मुझसे, यानी अजाब की वो जो जल्दी मचा रहे हैं, क्यों जल्दी मचाते हो? तुम्हारे हिस्से का अजाब तुमको जरूर पकड़ेगा। बस हलाकत है उन लोगों के लिए जिन्होंने कुफर किया उनके उस दिन से यानी कयामत के दिन से उन लोगों ने कुफर किया, इनकार किया, उसके ऊपर ईमान नहीं लाए, झुटला दिए। तो वो वादा किए जाते हैं, कयामत के दिन का वादा उनसे किया जाता है, लेकिन उन लोगों ने उसको झुटला दिया और सरकशी की, तो उनके लिए हलाकत है। सूरह अत्तूर, ये मक्की सूरत है, इसमें 49 आयात हैं, 2 रुकू हैं। तूर का मतलब होता है पहाड़ की चोटी, पहाड़ की चोटी को तूर कहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान है, बार बार रहम फरमाने वाला है। कसम है तूर की, यानी कोह तूर की कसम, जहाँ पर इस तूर के पहाड़ के ऊपर मूसा अलैहिस्सलाम के साथ अल्लाह ताला कलाम किए और उनको वहाँ पर तौरात अता किए। और कसम है और लिखी हुई किताब की, लिखी हुई किताब यानी कुरान, लोहे महफूज, इससे मुराद झिल्लियों में जो वरहों में है खुली हुई। और कसम है आबाद घर की यानि खाने काबा की कसम, और ऊंचे छत की यानि आसमान की कसम, और मौजजाने समंदर की यानि मौजों वाली समंदर की कसम। तो इन सारी चीजों की कसम अल्लाह ताला खाकर आगे कुछ कह रहे हैं, यानि हमारे लिए अल्लाह के सिवा किसी और की कसम खाना शिर्क है। लेकिन अल्लाह ताला यहाँ पर कुछ खास चीजों की कसम खाकर उसकी इम्पोर्टेंस बता रहे हैं और बतौर गवाह बनाकर हमारे सामने पेश कर रहे हैं, और कुछ अहम बात कह रहे हैं आगे। क्या है वो अहम बात? बेशक तेरे रब का अजाब अलबत्ता वाकई होने वाला है, ये है इम्पोर्टेंट बात। नहीं उसके लिए कोई दूर करने वाला, जब वो अजाब आ जाए तो उस अजाब को रोकने वाला या उसको लौटाने वाला कोई नहीं होगा। जिस दिन फट जाएगा आसमान लरजना, यानी जिस दिन आसमान जो फटेगा तो थर थर कांप रहा होगा आसमान, लरज रहा होगा, और चलेंगे पहाड़ चलना, पहाड़ चलाए जाएंगे। बस हलाकत है उस दिन झुटलाने वालों के लिए, वो लोग वो झगड़ों में
उछल कूद कर रहे हैं, यानी बेकार के बहसों में मसरूफ होंगे। अचानक कयामत या फिर अजाब आएगी अल्लाह की तरफ से, जिस दिन धक्के दिए जाएंगे आग की तरफ, जहन्नम की आग की तरफ। धक्के मारना, धक्के मार मार के उन लोगों को जिन्होंने कुफर किया, उन लोगों को जहन्नम की तरफ डाला जाएगा। ये है आग, वो जो थे तुम उसको तुम झुटलाते, क्या भला जादू है ये या नहीं तुम देखते। यानी ये लोग जब दुनिया में थे, कुरान को और मौजजात को देखकर क्या कहते थे, ये तो जादू है वो लोग कहते थे। तो जिस दिन जहन्नम को वो लोग देखेंगे, जहन्नम के आग को जब वो लोग देखेंगे, तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि क्या ये भी जादू है, ये भी आंखों का धोखा है, तो देखो झुलसो इसमें। यानी अब तुम अजाब चखो और फिर कहो कि ये जादू है या क्या है। बस सबर करो या ना तुम सबर करो, बराबर है तुम पर। यानी तुम अजाब में मुब्तला होकर सबर करो या ना सबर करो, बराबर है तुम्हारे लिए, ये मुसीबत टलने वाली नहीं है। बेशक तुम बदला दिए जाते हो जो थे तुम अमल करते। ये जहन्नम की आग में तुमको धक्के मारकर डालना और उस आग में झुलसाना, ये सारी चीजें किस लिए, तुम्हारी कुफ्र और शिर्क की वजह से ये सजा तुमको मिली है। बेशक मुत्तकी लोग बागों में होंगे और नेमतों में होंगे, खुश होंगे बवजह उसके जो देगा उनको, उनका रब बचाएगा उनको, उनका रब अजाब से जहन्नम के। यानी नेक लोग उनकी नेकियों की वजह से, उनके ईमान की वजह से, उनके साले अमल की वजह से अल्लाह ताला उनको जहन्नम के अजाब से बचाएंगे और जन्नतों में बागात में उनको बेहतरीन नेमतों से नवाजेंगे और कहेंगे खाओ और पियो मज़े से, बवजह उसके जो थे तुम अमल करते। तुम जो चाहो जहाँ से चाहो खाओ पियो, क्योंकि तुम लोगों ने जो है दुनिया में बहुत नेक अमल किए हैं, उसकी वजह से तुमको आज ये जजा मिल रहा है। तकिया लगाए हुए होंगे उस पर तख्तों के, यानी ऊंचे ऊंचे तख्तों पर तकिया लगाकर वो बैठे होंगे सफ बंधे हुए। ब्याह देंगे हम उनको सात सफ़ेद औरतों के, बड़ी आंखों वाली यानी खूबसूरत हूरों के साथ उनका निकाह होगा, ब्याह दिए जाएंगे। और वो लोग जो ईमान लाए और पैरवी की उनकी और उनकी औलाद ने ईमान के साथ, हम मिला देंगे उनके साथ उनकी औलाद को और ना कमी करेंगे उनको उनके अमल में कुछ भी। यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, जन्नत में अगर उनके नेक साले औलाद भी अगर होंगे, तो अगर वो ऊंचे दर्जे पर होंगे, बुलंद दर्जों पर होंगे जन्नत में, तो इनको उनके औलादों को उनके वालिदैन के साथ मिला दिया जाएगा उनको। यानी इनके दर्जों में इनको कमी नहीं की जाएगी, इनको ऊपर बुलंद दर्जों की तरफ प्रमोट कर दिया जाएगा, उनके रिश्तेदारों को उनको मिला दिया जाएगा, बाप वालिदैन को औलाद के साथ, औलाद को वालिदैन के साथ, शोहर को बीवी के साथ, फैमिलीज के साथ वहां पर मिला दिया जाएगा। और जो ऊंचे दर्जों में होंगे तो ये छोटे दर्जों वालों को भी ऊपर प्रमोट कर दिया जाएगा, ये अल्लाह की रहमत है। हर शख्स साथ उसके जो उसने कमाई की रहन है, यानी हर शख्स की जान अल्लाह के यहाँ रहन में है। यानी अगर वो अच्छे आमाल करेगा दुनिया में, शिर्क नहीं करेगा, कुफर नहीं करेगा, तो अल्लाह ताला अपनी रहम से उसकी जान को बख्श देंगे, रहन से छोड़ देंगे और जन्नत में दाखिल करेंगे। तो अपनी जान को बचाना है, अल्लाह के यहाँ वो रहन में है तो उसको बचाना है, तो क्या करना है, दुनिया में नेक काम करना है, ईमान लाना है, सवाले अमल करना है, शिर्क और कुफर नहीं करना है, तो फिर अल्लाह ताला हमारी जानों को बख्श देंगे। और मदद देंगे हम उनको फल और गोश्त उसमें से जो वो ख्वाहिश करेंगे, यानी जन्नत में एक दूसरे से छीनेंगे उसमें प्यालों में, ना कोई बेहूदगी होगी उसमें और ना कोई गुनाह। यानी उस जन्नत में वो एक दूसरे से खुशी से खेलते हुए अपने अपने जाम को एक्सचेंज करेंगे, उसमें कोई गुनाह नहीं होगा, खुशहाली का माहौल होगा। और घूम रहे होंगे उन पर नौ उम्र खादिम उनके लिए, गोया के वो मोती हैं छुपे हुए, यानी कम उम्र के गुलाम जो है एक्टिवली उन लोग जो है इनकी खिदमत में पेश होंगे, आगे पीछे घूमते होंगे। और वो कैसे होंगे, हुस्न व जमाल में होंगे, साफ और साफ सफाई में वो कमाल के होंगे, ऐसे लगेंगे जैसे हिडन पर्ल्स की तरह, छुपे हुए मोतियों की तरह वो चमकते हुए होंगे।
और मुतवज्जे होंगे उनमें से बाज पर एक दूसरे से सवाल करेंगे, कहेंगे बेशक हम थे हम इससे पहले अपने घर वालों में डरने वाले। वो लोग कहेंगे कि हमारे पूरे घर वालों में मैं जो है अल्लाह से डरने वाला था, और घर वालों के बातों में आकर मैं शिर्क और कुफर में नहीं मुबतला हुआ, मैं अल्लाह से डर कर हर गुनाह के काम से बचता रहा। क्यों हर गुनाह के काम से बचता रहा? क्योंकि उसके दिल में अल्लाह का खौफ था, अल्लाह का डर था, इस वजह से वो गुनाहों से बचता रहा। फिर एहसान किया अल्लाह ने हम पर और बचा लिया हमको लूह के अजाब से। अल्लाह किया ये एहसान था कि हमको ईमान की तौफीक दी और हमको अजाब से बचा लिया। बेशक थे हम इससे पहले उससे दुआ करते, बेशक वो वही मोहसिन है, रहम फरमाने वाला है। पस नसीहत कीजिए, पस नहीं आप अपने रब की नेमतों से काहिन और ना मजनून। वो लोग क्या कहते थे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को? काहिन कहते थे, मजनून कहते थे। काहिन यानि फॉर्च्यून टेलर, गैब की बातें बताने वाला, या फिर मजनून कहते थे यानि पागल। अल्लाह ताला कह रहे हैं, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दे रहे हैं अल्लाह ताला कि आप ना काहिन हैं ना मजनून हैं, बल्कि आप पर वही नाजिल हो रही है अल्लाह ताला की तरफ से, आप तो रसूल हैं। ये वो, या वो कहते हैं एक शायर है। वो लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शायर भी कहते थे। और क्या कहते थे? हम इंतज़ार कर रहे हैं इसके बारे में हवादिस का, मौत की, यानि मौत की हवादिस का, यानि हवादिस एक और नाम है मौत का। तो वो लोग क्या करते थे? मुशरिकीन मक्का इंतज़ार करते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मौत आए और वो चैन की सांस लें, यानि वो रोकते थे शिरक से, कुफर से। तो ये लोग उनकी तबलीग से, उनकी नसीहतों से बेजार हो गए थे और क्या इंतज़ार कर रहे थे कि कब इन पर मौत आएगी। कह दीजिए इंतज़ार करो, बेशक मैं तुम्हारे साथ इंतज़ार करने वालों में से हूँ। या हुक्म देती है उनको उनकी अकलें इसका, या वो लोग हैं सरकश, या वो कहते हैं उसने घड़ लिया है उसको। वो लोग यहाँ तक ये भी कहते थे कि कुरान को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घड़ लिए हैं, यानि अपने से झूठी बातें लिख दिए हैं, बल्कि वो ईमान नहीं लाते, वो लोग ईमान नहीं लाने वाले थे, इसलिए ये सारी बहाने वो लोग बता रहे हैं। बस चाहिए कि वो लाए कोई बात इस जैसी, अगर हैं वो सच्चे, यानि कुरान को तो वो कह रहे हैं कि ये झूठी किताब है, इसको कोई इंसान ने लिखा है। तो फिर तुमको चैलेंज कर रहे हैं अल्लाह ताला कि इस जैसी एक आयत तुम लेकर आओ, कुरान जैसी एक आयत भी उस जैसी लेकर आओ तो हम मान लेंगे, अगर हो तुम अपनी बात पर सच्चे। या वो पैदा किए गए बगैर किसी चीज़ के वो, या वो खालिक हैं। वो लोग क्या कहते थे? कोई रब नहीं है, कोई हिसाब किताब नहीं होगा, ये सब दुनिया ऐसे ही चल रहा है। तो वो क्या, वो खुद ब खुद पैदा हो गए? उनको कोई पैदा करने वाला रब नहीं है तो क्या वो खुद ब खुद पैदा हो गए, या फिर वो खुद खालिक हैं आसमानों और जमीन के? ये आसमान और जमीन कैसे पैदा हुआ? क्या वो खुद खालिक हैं इन दोनों का? बल्कि वो यकीन नहीं रखते, यानि या उन्होंने पैदा किया आसमान को और जमीन को, बल्कि वो यकीन नहीं रखते। वो क्या पैदा करेंगे जमीन और आसमान को? वो खुद पैदा किए गए हैं और वो यकीन नहीं रखते कि वो खुद पैदा किए गए हैं रब्बुल आलमीन की तरफ से। या उनके पास खजाने हैं तेरे रब के, या वो मुहाफिज हैं। तो उनको कहा जा रहा है, क्या तुम लोग दरोगा हो अल्लाह के खजानों के? या उनके लिए कोई सीढ़ी है वो सुनते हैं उसमें से? बस चाहिए कि लाए उनका सुनने वाला कोई खुली दलील। यानी क्या उनके पास सीढ़ी है तो चढ़ जाओ सीढ़ी के ऊपर, आसमान की तरफ चले जाओ और वहां से कोई एक दलील प्रूफ लेकर आओ अल्लाह के यहाँ से कि वो सच्चे हैं। यानी वो लोग कहते हैं ना कि हम पर वही क्यों नहीं नाजिल होती, हम ज्यादा पावरफुल हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर, हम ताकत वाले हैं, कुव्वत वाले हैं, ये हैं वो हैं। तो उनको कहा जा रहा है कि जाओ सीढ़ी डालकर जाओ और नबूवत लेकर आओ, या कुछ दलील लेकर आओ। जो बातें तुम कह रहे हो कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शायर है, पागल है, ये वो, तो उसकी अगर कोई दलील है तो लेकर आओ जाकर ऊपर से। या उसके लिए है बेटियां और तुम्हारे लिए है बेटे। यानी वो लोग क्या कहते थे? हमारे लिए बेटे चाहिए, अल्लाह ताला के लिए जो फरिश्ते हैं वो सारी बेटियां हैं। इस तरह के मन घड़त बातें वो कहते हैं। तो ये सारी बातें तुम अपने मन से कह रहे हो, या अगर कोई दलील है तो लेकर आओ आसमान से। या तुम मांगते हो उनसे कोई अजर तो वो तावान से बोझल हो रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा जा रहा है, क्या तुम अपनी दीन की तबलीग का, वाज़ो नसीहत का कोई उजरत मांगते हो?
जो ये लोग इतने बोझल महसूस करते हैं ईमान लाने के लिए। सिर्फ ईमान लाना है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की दावत पर ईमान लाना है, लेकिन ये लोग ऐसा महसूस कर बोझल महसूस करते हैं जैसे कि इनके ऊपर कोई टैक्स दिया जा रहा हो, या फिर कोई उनसे उजरत मांग रहे हों, पैसे मांग रहे हों, इस तरह वो लोग जो है ईमान नहीं ला रहे। या उनके पास गैब का इल्म है तो वो लिख रहे हैं, या उनके पास कोई गैब का इल्म है, क्यों नहीं वो ईमान ला रहे हैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, किस बात ने उनको रोका है ईमान लाने से। या वो चाहते हैं एक चाल तो वो लोग जिन्होंने कुफर किया वो मकर किए गए हैं, वो एक तरफ से चाल चलने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन अल्लाह ताला अपनी तरफ से चाल चल रहा है और वो उस चाल में फंस गए हैं और जहन्नुम में मुस्तहिक हो गए, जहन्नुम की आग के लिए वो मुस्तहिक हो गए। या उनके लिए कोई इलाह है अल्लाह के सिवा, पाक है अल्लाह उससे जो वो शरीक ठहराते हैं, और अगर वो देखें एक टुकड़ा आसमान से गिरने वाला वो कहेंगे बादल है तह बताए, बस छोड़ो इनको यहाँ तक कि वो जा मिले अपने दिन से वो जो उसमें बेहोश किए जाएंगे। यानी ये लोग जो है अजाब को देखकर भी मजाक उड़ाएंगे और उसके ऊपर भी उसको भी यकीन नहीं करेंगे। तो ऐसे ही क्या है, ये लोग एक दिन कयामत के दिन जाकर मिल जाएंगे, यानी मौत जब तक उनको आ जाएगी। ऐसे ही खेलते कूदते और मस्करी करते करते मजाक में ये लोग अपनी मौत को जाकर मिल जाएंगे। जिस दिन ना काम आएगी उनको उनकी चाल कुछ भी, और ना वो मदद दिए जाएंगे। जिस दिन उनके ऊपर मौत आ जाएगी, अजाब आ जाएगा, तो फिर उस दिन कोई काम नहीं आएगा, कोई भी चाल उनकी काम नहीं आएगी और ना कोई मदद उनको दी जाएगी। और बेशक उन लोगों के लिए जिन्होंने जुल्म किया अजाब है इसके अलावा, लेकिन उनमें से अक्सर इल्म नहीं रखते। जिन्होंने जुल्म किया उनके ऊपर पक्का अजाब है लेकिन उनको इसका इल्म नहीं है। और सबर कीजिए अपने रब के फैसले का, बस बेशक आप हमारे निगाहों में हैं। और तस्बीह कीजिए अपनी रब की हम्द के साथ जिस वक्त आप खड़े होते हैं। यहाँ पर कहा जा रहा है कि तस्बीह, अल्लाह की तस्बीह बयान कीजिए। कब, कौन से वक्त पर, जिस वक्त आप खड़े होते हैं, यानी खड़े होते हैं यानी इससे मुराद नमाज के लिए जब आप खड़े होते हैं तो अल्लाह की तस्बीह बयान कीजिए, या फिर मजलिस के बाद जब मजलिस ख़त्म होने के बाद खड़े होते हैं तब भी अल्लाह का जिक्र करते हुए तस्बीह करते हुए खड़े होइए, या फिर सोकर उठने के बाद नींद से जब जागते हैं फिर उठकर खड़े होते हैं तो तब भी क्या है, तस्बीह कीजिए, अल्लाह का हम्द सना बयान करिए, बड़ाई बयान करिए। और रात के अवकात में से बस तस्बीह कीजिए, और सितारों के पलटने के वक्त यानी रात के अवकात में यानी तहज्जुद के वक्त सहरी से पहले तब भी अल्लाह की बड़ाई बयान करिए, तस्बीह पाकी बयान करिए। और सितारों के पलटने का वक्त यानी जब सितारे चमक रहे होते हैं तो दिन जब होता है तो क्या हो जाते हैं, वो वापस लौटकर चले जाते, नज़र नहीं आते। तो ये कौन सा वक्त है, फजर का वक्त है। तो फजर के वक्त भी अल्लाह की तस्बीह और तस्बीह और बड़ाई बयान करिए, खूब तस्बीह करिए अल्लाह ताला की। और इससे मुराद ये भी है जिक्र से, अल्लाह की तस्बीह से फजर के दो रकात सुन्नतें भी, इसकी फजीलत है। सूरह अन-नज्म, ये मक्की सूरत है, इसमें 62 आयात हैं, 3 रुकू हैं। नजम के मायने हैं सितारा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बहुत मेहरबान है और बार बार रहम फरमाने वाला है। कसम है तारे की जब वो गिरा, नहीं भटका साथी तुम्हारा और ना वो बहका, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना भटके हुए हैं ना बहके हुए हैं। इस बात को अल्लाह ताला कसम खा के कह रहे हैं कि कसम उस तारे की जो गिरा है, और नहीं वो बोलता ख्वाहिश नफ्स से, यानी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो भी बोलते हैं जो भी करते हैं वो अल्लाह ताला की तरफ से हुक्म होता है, वही के जरिए नाजिल होता है, वो अपने दिल से कुछ भी नहीं करते। वही के दो तरह के वही हैं, वही ये मतलू और वही ये गैर मतलू। वही ये मतलू यानी वो वही जो कुरान में दर्ज कर दिया जाता है, लिख दिया जाता है, और वही ये गैर मतलू यानी वो वही जो वही के जरिए नाजिल होता है लेकिन कुरान में नहीं होता, लेकिन अल्लाह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रैक्टिकली करके बताते हैं, जैसे कि सुन्नतें हैं, हदीसें हैं, उसके जरिए उसको महफूज किया जाता है उन अमलों को। नहीं वो मगर एक वही है जो वही की जाती है, सिखाया
उसको जबरदस्त कुव्वत वाले ने यानी जिब्राइल अलैहिस्सलाम आकर उनको सिखा कर जाते हैं। साहिब कुव्वत फिर पूरा नजर आया और वो उफक पर आला उफक पर था, यानी जिब्राइल अलैहिस्सलाम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक उनके असली शक्ल में दो बार नजर आए थे। पहली बार जमीन और आसमान के बीच मुअल्लक थे, चलते चलते आवाज आई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमान की तरफ देखा तो वो अपनी असली शक्ल में नजर आए थे जिब्राइल अलैहिस्सलाम, जिसको देख कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खूब डर गए और घर वापस घर चले गए और कम्बल ओढ़ कर बैठ गए। तो यहाँ पर उफक आला उफक यानी वो किनारा जहाँ आसमान और जमीन दो एक जगह मिलते हैं, तो वहां पर नजर आए। फिर करीब आया, फिर उतर आया तो था दो कमान के अंदाजे के, यानी डिस्टेंस जो है जब वो करीब आए थे जिब्राइल अलैहिस्सलाम उन दोनों के दरमियान, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जिब्राइल अमीन के दरमियान दो कमान का फासला था या उससे कम तर या फिर उससे कम भी हो सकता है। तो उसने वही की तरफ अपने बंदे की जो उसने वही की, नहीं झूठ बोला दिल ने जो उसने देखा, क्या फिर तुम झगड़ते हो उससे उस ऊपर उसके जो वो देखता है, यानी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो भी बताते हैं उस पर जो है अहले मक्का हमेशा एतराज़ करते थे, कभी ईमान नहीं लाते। जैसे कि मेराज का सफ़र, तब भी उन लोगों ने ईमान नहीं लाया था। और अलबत्ता तहकीक उसने देखा उसको उतरना एक दूसरी मरतबा, जिब्राइल अलैहिस्सलाम को दूसरी मरतबा भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा था, वो कब, इन द सिदरतुल मुंतहा, सिदरतुल मुंतहा के पास। ये वो मुकाम है जो सात आसमानों के ऊपर है, जहां जिब्राइल अलैहिस्सलाम उससे आगे नहीं जा सकते, ये सिदरतुल मुंतहा का मुकाम है। उसके पास जन्नतुल मावा है, यानी जन्नतुल मावा के करीब सिदरतुल मुंतहा है। जब छा रहा था सिदरा पर जो कुछ छा रहा था, यानी रुतबा जमाल अल्लाह ताला का रुतबा जमाल फरिश्ते छा रहे थे वहां पर, नहीं कजी की निगाह ने और ना वो हद से बड़े थे। जो भी अल्लाह ताला रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिखा रहे थे उसको आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्सेंट्रेशन के साथ देख रहे थे। अलबत्ता तहकीक उसने देखी निशानियों में से, यानी मेराज के सफर पर जो कुछ भी उन्होंने देखा अपने रब की बड़ी बड़ी, आपसे अल्लाह ताला जो दिखाना चाहे वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देखा है। क्या फिर देखा तुमने लात को और उज्जा को और मनात को, तीसरी एक और, ये तीनों कौन हैं? ये बुतों के नाम हैं, औज और खजरज की देवी देवताओं के नाम हैं, ये तीनों औरतें ही हैं। क्या तुम्हारे लिए लड़के हैं और उसके लिए लड़कियां, यानी ये लोग हमेशा फरिश्तों को लड़कियां कहते हैं, फीमेल जेंडर बताते हैं, और ये अल्लाह ताला की बेटियां कहते हैं और अपने लिए बेटों को पसंद करते हैं, और ये लात और उज्जा और मना तो ये जो हैं ये देवियों के नाम हैं और इनको अल्लाह की बेटियां कहते थे। ये तब है एक तकसीम जुल्म की, यानी ये कैसी तकसीम है अपने लिए बेटे और अल्लाह के लिए बेटियां, नहीं वो मगर कुछ नाम हैं, नाम रखे तुमने उनके, ये नाम तो सिर्फ तुम अपने मन घड़त नाम रखे अपने दिल से और तुम्हारे आबाउ अजदाद ने, तुम और तुम्हारे आबाउ अजदाद ने ये नाम रखे हैं, नहीं नाजिल की अल्लाह ने साथ इसके कोई दलील, नहीं वो पैरवी करते मगर गुमान की, ये लोग अपने गुमान से वहम से ये नाम रखे लेकिन ये अल्लाह ताला ने नाजिल नहीं की है, और जो ख्वाहिश करते हैं नफ्स और अलबत्ता तहकीक आई उनके पास उनकी रब की तरफ से हिदायत, उनकी नफ्स जो हुक्म देता है वो लोग वो करते हैं लेकिन अल्लाह ताला की तरफ से जो हिदायत नाजिल हुई है उस पर वो लोग नहीं चलते ना ईमान लाते। या इंसान के लिए है जो वो तमन्ना करे तो अल्लाह के लिए है पिछली और पहली, यानी अल्लाह के लिए दुनिया की और आखिरत की सब अल्लाह ताला के लिए है, इंसान के लिए वो है जो वो तमन्ना करते हैं। और कितनी ही फरिश्ते आसमानों में नाकाम आएगी उनकी सिफारिश कुछ भी मगर इसके बाद के इजाजत दे अल्लाह जिनके लिए चाहिए और वो राजी हो जाए। फरिश्ते जब गवाह होंगे हमारे नेक अमल के तो वो गवाही देंगे, लेकिन जब इंसान उनकी तरह अल्लाह से मोहब्बत करता है तो फरिश्ते भी मोहब्बत करते हैं इंसानों से, लेकिन फरिश्ते जब ही गवाह देते हैं तब अल्लाह ताला इजाजत दें उनको
और अल्लाह ताला उस अमल से राजी हो तो तभी इजाजत देते हैं। बेशक वो लोग जो ईमान नहीं लाते आखिरत पर अलबत्ता नाम रखते हैं फरिश्तों के नाम औरतों वाले, और नहीं उनके लिए साथ इसके कोई इल्म, नहीं वो पैरवी करते मगर गुमान की। ये लोग हमेशा फरिश्तों को जो है औरतों वाले नाम रखते हैं और देवियां बनाते हैं, मूर्तियां बनाते हैं और इबादत करते हैं। ये सारी जो है कोई दलील नहीं है इसके पीछे, कोई प्रूफ नहीं है, जैसे कि लक्ष्मी है, सरस्वती है, जैसे ये सारे नाम जो है औरतों के लगते हैं, ये अपने गुमान से वो लोग रखते हैं सिर्फ, ये इसके पीछे कोई दलील नहीं है। और बेशक गुमान नहीं काम आता हक से कुछ भी कोई चीज, हक के सामने गुमान कभी नहीं काम आता। तो एराज बरतिए उससे जो मुंह मोड़े हमारे जिक्र से, और ना चाहे मगर दुनिया की जिंदगी, यानी अल्लाह के जिक्र से कुरान से जो मुंह मोड़ते हैं लेकिन उनको क्या चाहिए, दुनिया की जिंदगी चाहिए। इस वजह से अल्लाह से और अल्लाह के कुरान से वो लोग मुंह मोड़ते हैं, यही उनकी इंतहा है इल्म में से। बेशक रब तेरा वो ज्यादा जानता है उसको जो वो भटक गया उसके रास्ते से, और वो ज्यादा जानता है उसको जो हिदायत पा गया। अल्लाह ताला खूब जानते हैं कौन हिदायत पाते हैं और कौन हिदायत पर हैं और कौन भटके हुए हैं, अल्लाह ताला खूब जानते हैं। और अल्लाह के लिए है जो कुछ आसमानों में है और जो जमीन में है, ताकि बदला दे उन लोगों को जिन्होंने बुरा किया साथ उसके जो उन्होंने काम किए, और जजा दे उन लोगों को जिन्होंने अच्छा किया साथ भलाई के। अल्लाह ताला बुरे काम करने वालों को बुरा अंजाम देंगे, जो नेक अच्छे अमल करने वालों को अच्छा अजर देंगे। वो लोग जो इज्तनाब करते हैं बड़े गुनाहों से और बेहयाई के बातों से मगर छोटे गुनाह, यानी जो लोग जो है परहेज करते हैं बड़े बड़े कबीरा गुनाहों से और बेहयाई के कामों से, तो अल्लाह ताला क्या करते हैं, उनके छोटे छोटे गुनाह माफ़ कर देते हैं। बेशक रब तेरा वसी मगफिरत वाला है, वो ज़्यादा जानता है तुमको जब उसने पैदा किया तुमको ज़मीन से, और जब तुम बच्चे थे पेटों में अपनी माओं के, बस ना पाक समझो अपने नफ्सों को। वो ज्यादा जानता है उसको जो तकवा इख्तियार करे, क्या भला देखा तुमने उस शख्स को जो मुंह मोड़ गया और उसने दिया थोड़ा सा और बंद कर दिया। यानी अल्लाह ताला इतनी नेमतें देने के बाद, अच्छी जिंदगी देने के बाद जब उससे कब कहा जाता है कि सदका करो, फी सबीलिल्लाह करो, तो वो अल्लाह के राह में थोड़ा खर्च करता है और बहुत कुछ रोक लेता है अपने तक। क्या उसके पास इल्म गैब है तो वो देख रहा है, तो क्यों वो ईमान नहीं लाता, अल्लाह के राह में खर्च नहीं करता? क्या उसके पास कोई गैब का इल्म है जो खर्च करने से उसका माल कम हो जाएगा, या नहीं खबर दिया गया साथ उसके जो मूसा अलैहिस्सलाम के सहीफ़ों में हैं और इब्राहिम अलैहिस्सलाम के, जिसने वफा की के नहीं बोझ उठाएगा कोई बोझ उठाने वाला बोझ किसी दूसरे का। मूसा अलैहिस्सलाम के सहीफ़ों में, इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सहीफ़ों में भी क्या है, तौहीद का मैसेज है, अल्लाह के राह में खर्च करने का है, तो क्या उन तक ये बात नहीं पहुँची? और यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, क़यामत के दिन सब अपना अपना बोझ उठाएंगे, अपने अपने गुनाहों का बोझ उठाएंगे, कोई किसी का बोझ नहीं उठाएगा। और ये के नहीं इंसान के लिए मगर जो उसने कोशिश की, यानी इंसान जितना नेकी करने की कोशिश करेगा उतना उसका अजर मिलेगा, और ये के उसकी कोशिश अनखरीब देखी जाएगी, फिर बदला दिया जाएगा उसको पूरा पूरा बदला। और बेशक तेरा रब की तरफ पहुंचना है, यानी सबको लौटना है आखिर में अल्लाह ताला की तरफ ही, और बेशक उसने वही है जिसने हंसाया और रुलाया, और बेशक वो वही है जिसने मौत दी और जिंदा किया, और बेशक वो उसने पैदा किया जोड़ों को नर और मादा की शक्ल में, यानी अल्लाह ताला ही जिंदगी देते हैं और मौत देते हैं, और वो नर और मादा के शक्ल में पैदा भी करते हैं। लुत्फे से जब वो टपकाया जाता है, और बेशक उसी पर है दूसरी दफा जी उठना, यानी अल्लाह ताला जिस तरह पहली बार पैदा किया उसी तरह दोबारा भी उठाएंगे अल्लाह ताला। अब जब इंसान की वजूद ही नहीं था तो ये नुत्फे से अल्लाह ताला इंसान को बनाए हैं, तो दूसरी बार भी पैदा करेंगे, उठाएंगे आखिरत के दिन, कयामत के दिन। और बेशक वो वही है जिसने
गनी किया और जायदाद बख्शी, और बेशक वो वही रब है शिरा सितारे का। यानी ये लोग जो है अहले मक्का इस सितारे की इबादत करते थे, शिरा सितारा यानी डॉग स्टार, इसकी इबादत करते थे। तो उसको बनाने वाला रब भी अल्लाह ताला ही है, और बेशक वो उसने हलाक किया आदे उला को यानी आद को और समूद को, पसना बाकी छोड़ा और कौम नूह को इससे कबल, बेशक वो थे वो ज्यादा जालिम और ज्यादा सरकश। और औंधी गिरने वाली बस्तियां, औंधी गिरने वाली बस्तियां यानी लूत अलैहिस्सलाम की बस्ती, उसने उनको दे मारा तो ढांका उसको जिस चीज ने ढांका, बस कौन सी नेमतों के साथ अपने रब की तुम झगड़ते हो। ये एक डरावा है पहले डरावों में से, यानी जितने भी किस्से यहाँ पर बताई गई जिनके ऊपर अजाब आया है, ये इबरत के लिए है, सबक के लिए है, डरावे के लिए है। तो इससे इन डरावों से सबक हासिल करो। नजदीक आ गई, नजदीक आने वाली यानी कयामत का दिन नजदीक आ रहा है, तो क्या करो, तैयारी करो आखिरत के दिन के लिए। नहीं उसके लिए अल्लाह के सिवा कोई हटाने वाली, क्या भला इस बात से, यानी कयामत का दिन जब आएगा तो उसको हटाने वाली कोई नहीं है सिर्फ अल्लाह के, क्या भला इस बात से यानी कुरान से तुम ताज्जुब करते हो और तुम हंसते हो और नहीं तुम रोते हो। यानी हंसते हो कुरान को सुनकर जबकि तुमको रोना चाहिए, और तुम गफलत में रहते हो। बस सजदा करो अल्लाह के लिए और इबादत करो, यानी तुम गफलत में मत रहो, होश में आओ, कुरान पढ़ो, उसके अंदर के अहकामातें पढ़ो, डरावे पढ़ो और डरो अल्लाह ताला से, फिक्रमंद रहो अपने अमलों से। बस सजदा करो अल्लाह के लिए और इबादत करो। सूरह अल-कमर ये मक्की सूरत है, इसमें 55 आयात हैं, 3 रुकू हैं। कमर के मायने चांद हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान है और बार बार रहम फरमाने वाला है। करीब आ गई कयामत और शक हो गया चांद, यानी शक्ल कमर का जिक्र है, और अगर वो देख लें कोई भी निशानी मुंह मोड़ जाते हैं और कहते हैं जादू है गुजरने वाला, यानी शक कमर को भी उन लोगों ने जादू कहा। इतना बड़ा मौजजा देखने के बावजूद इन लोगों ने जादू कहा और उसको झुठला दिया, और जिन्होंने झुठलाया और पैरवी की अपनी ख्वाहिशात की, और हर काम का वक्त मुकर्रर है, यानी इन लोगों ने जितने भी झुठलाए मौजजात को, कुरान को, रसूल को, और अपनी दिल के ख्वाहिशात को इन्होंने पैरवी की, लेकिन अजाब नहीं आया, क्योंकि अजाब के लिए एक फिक्स टाइम है, टाइम मुकर्रर किया गया है, तो तभी वो अजाब और पकड़ आएगी। और अलबत्ता तहकीक आई उनके पास खबरों में से जो इसमें डरावे हैं, काफ़ी तंबियां हैं, हिकमत कामिल तो ना काम आए डरावे, तो मुंह फेर लिए उनसे जिस दिन पुकारेगा पुकारने वाला तरफ एक चीज के अंजाम, यानी पुकारने वाला यानी इसराफील अलैहिस्सलाम एक दिन जिस दिन अल्लाह का हुक्म हो जाएगा वो सूर फूंक देंगे, फर्स्ट सूर कयामत के दिन। झुकी हुई होंगी उनकी निगाहें, यानी जिन्होंने कुफ्र किया जो जालिम थे उनकी निगाहें झुकी हुई होंगी खौफ से, शर्मिंदगी से, निकलेंगे कब्रों से वो लोग, ऐसे सारे के सारे ऐसे कब्रों से निकलेंगे गोया के वो टिड्डियां हैं फैली हुई। दौड़ने वाले हैं तरफ पुकारने वाले के, इसराफील अलैहिस्सलाम जब सूर फूकेंगे थर्ड सूर, तो ये सारे कब्रों में से निकलकर दौड़ कर जाएंगे और अल्लाह के सामने पेश होंगे, कहेंगे काफिर यह दिन है सख्त, यानी कयामत के दिन उनको बहुत भारी पड़ेगा उनके लिए, और वो कहेंगे ये तो बहुत सख्त दिन है। झुटलाया उनसे पहले कौम नूह ने, तो उन्होंने झुटलाया हमारे बंदे को, यानी कौम नूह ने भी ऐसे ही नूह अलैहिस्सलाम को झुटलाया, और उन्होंने कहा मजनून है, उन लोगों ने भी नूह अलैहिस्सलाम को मजनून कहा और डांटा गया, यानी खूब उनको डराया गया, नूह अलैहिस्सलाम को उन लोगों ने बहुत उनको डांटा, उनको बहुत सताए, उनके बहुत जलील किया, उनके ऊपर बहुत जुल्म किया, कौम नूह ने नूह अलैहिस्सलाम पर बहुत जुल्म किया। तो उसने पुकारा अपने रब को, फिर नूह अलैहिस्सलाम 950 साल जो है
तबलीग की, दीन की दावत दी, फिर उसके बाद अल्लाह ताला से दुआ किया। दुआ किए क्यों? क्योंकि उनके ऊपर बेहद जुल्म हो रहा था। बेशक मैं मगलूब हूँ, इंतकाम ले, तो खोल दिया हमने दरवाजे आसमान के साथ एक पानी के बरसने वाला। जैसे ही नूह अलैहिस्सलाम दुआ किया अल्लाह ताला से कि बहुत ज़्यादा इंतहा हो गई इनकी जुल्म की, अब ये ईमान लाने वाले नहीं हैं, अब तू अजाब भेज दे, तो फिर अल्लाह ताला जो है आसमान के दरवाजे खोल दिए बरसने वाले पानी बरसने वाले बरसात के लिए, और फाड़ दिए हमने ज़मीन को चश्मों में, बस मिल गया पानी एक हुक्म पर। तहकीक जिसका अंदाज़ा किया गया था, यानी आसमान के दरवाजे खोल दिए गए बारिश के लिए और ज़मीन नीचे तन्नूर से पानी उबला, फिर ये दोनों मिल गए तो फिर क्या हो गया, ज़मीन पूरा पानी में गर्क हो गया और काफिर उसमें गर्क हो गए। और उठाया हमने उसको ऊपर तख्तों वाली के और मेखों वाली के, यानी तख्तों और मेखों वाली कश्ती पर मोमिनों को और नूह अलैहिस्सलाम को सवार किया। चल रही थी हमारी निगाहों के सामने, बदला था उसके लिए जो था इनकार किया गया, यानी ये कुफर जो करने वाले थे उन लोगों को तूफान नूह में गर्क कर दिया। क्यों? क्योंकि उन लोगों ने इनकार किया था और मोमिनों को कश्ती में सवार कर दिया था। और अलबत्ता तहकीक छोड़ दिया हमने उसको एक निशानी के तौर पर, तो क्या कोई है नसीहत हासिल करने वाले, यानी इस स्टोरी से कोई है नसीहत हासिल करने वाले, तो किस तरह था अजाब मेरा और डरावा मेरा, यानी जो वार्निंग्स थे और वो मेरा अजाब था किस तरह था, इससे लेसन हासिल करो, सबक हासिल करो, और अपने रसूलों को मत झुटलाओ, कुरान को मत झुटलाओ, उस पर अमल करो। और अलबत्ता तहकीक आसान कर दिया हमने कुरान को नसीहत के लिए, तो क्या कोई है नसीहत पकड़ने वाले। अल्लाह ताला कह रहे हैं कुरान को नसीहत हासिल करने के लिए आसान बना दिए हैं, जो कोई पढ़ेगा उसको समझने की कोशिश करेगा, तालीम लेने की कोशिश करेगा, तो वो उनके लिए आसान कर दिए अल्लाह ताला। तो कह रहे हैं कोई है नसीहत हासिल करने वाला। झुटलाया आद ने, तो किस तरह था अजाब मेरा और डरावे मेरे, यानी जिस तरह नूह अलैहिस्सलाम के साथ हुआ उसी तरह आद के साथ भी हुआ, उन लोगों ने भी अल्लाह ताला के डरावों को झुटलाया, तो फिर उनका उनको अजाब ने पकड़ लिया। बेशक हमने भेजा हमने उन पर एक हवा, तुंद हवा यानी तेज हवा को अल्लाह ताला ने भेजा, नहुसत के एक दिन, तो क्या हुआ फिर, उखाड़ कर फेंक रही थी लोगों को, गोया के वो तने थे खजूर के जड़ से उखड़े हुए, यानी ऐसी ज़बरदस्त हवा और तूफान आंधी थी कि जड़ से निकले हुए खजूरों के तनों की तरह ये लोग पड़े हुए थे ज़मीन पर। तो किस तरह था अजाब मेरा, डराना मेरा। और अलबत्ता तहकीक आसान कर दिया हमने कुरान को नसीहत के लिए, तो क्या है कोई नसीहत पकड़ने वाला। अल्लाह ताला देखिए बार बार पूछ रहे हैं कि मैं कुरान को आसान कर दिया नसीहत हासिल करने के लिए, तो कोई है नसीहत हासिल करने वाला, नसीहत पकड़ने वाला। आज तो लोग जो है सब अपने अपने कामों में मसरूफ़ हैं, कोई तिजारत में तो कोई पकाने में, कोई पढ़ाई में, सब दुनियावी ज़िंदगी में इतने मसरूफ़ हैं, कुरान से गाफिल हैं। अल्लाह ताला यहाँ पर कह रहे हैं कि कुरान को मैंने नसीहत हासिल करने के लिए, हिदायत के लिए भेजा है, और इस नसीहत के लिए आसान भी कर दिया है। है कोई शख्स जो इससे नसीहत पकड़ हासिल करे। झुटलाया समूद ने डरावों को, सेम समूद कौम समूद ने भी वही किया जो नूह और आद ने किया, और उन्होंने कहा क्या है इंसान है हम में से एक ही, हम पैरवी करें उसकी, बेशक हम अलबत्ता तब गुमराही में होंगे। उन लोगों ने एतराज़ किया कि ये तो हमारे जैसा इंसान है, इसके ऊपर नबुवत आई तो हम उसको नहीं पैरवी करेंगे, ये तो खुली गुमराही है। और जुनून में क्या डाला गया जिक्र इस पर हमारे दरमियान से, यानी वो रसूल को जो है वो लोग कहते थे कि वो जुनून में है, पागलपन में है, बहका हुआ है, भटका हुआ है, अगर वही आना ही था तो हमारे ऊपर क्यों नहीं आई नबुवत, हम में से किसी के ऊपर क्यों नहीं आई, उनके ऊपर क्यों आई। समूद के कौन है उनके नबी, साले अलैहिस्सलाम, तो साले अलैहिस्सलाम तो एक आम इंसान थे हमारे दरमियान, तो उनके ऊपर क्यों आई नबुवत, वो लोग उसके ऊपर यकीन नहीं कर रहे थे, झुटला रहे थे, बल्कि वो सख्त झूठा है, इतराने वाला है। कौन? साले अलैहिस्सलाम पर इन लोग तोहमत लगा रहे थे। अनखरीब वो जान लेंगे कल कौन झूठा है इतराने वाला है। अल्लाह ताला बोल रहे हैं अनखरीब वो जान लेंगे कि कौन इतराने वाला कौन झूठा है। बेशक हम भेजने वाले हैं ऊँटनी को आजमाइश के तौर पर उनके लिए, बस इंतज़ार करो
इनका उनका और सबर करो और आगा करो उनको, बेशक पानी तकसीम किया हुआ है उनके दरमियाँ, हर एक के पानी की बारी है हाजिर की गई है, यानी ऊँटनी की एक दिन बारी पानी पीने की और गांव जो कौम वाले हैं गांव में उनकी बारी एक दिन है पानी पीने की, इस तरह तकसीम किया गया। तो उन्होंने पुकारा अपने साथी को तो उसने पकड़े तो काट डाला कोंचे, फिर यानी ऊँटनी को ऊँटनी के कोंचे काट कर ऊँटनी को मार दिया, जान से मार दिए उन लोगों ने। फिर किस तरह था अजाब मेरा और डरावे मेरे, तो फिर अल्लाह का अजाब उनको पकड़ लिया। बेशक हमने हम भेजे उन पर एक धमाका, बस एक ही तो थे वो मानिंद घास के बटे हुए बड़े वाले। तो फिर उनके जैसे ही ऊँटनी को उन लोगों ने मार दिया, अल्लाह का अजाब आकर उनको पकड़ लिया और वो लोग कैसे हो गए, भूसे की तरह घास की तरह हो गए। और अलबत्ता तहकीक आसान कर दिया हमने कुरान को नसीहत के लिए, तो क्या है कोई नसीहत पकड़ने वाला। झुटलाया कौमे लूत ने डरावे को, हमारे डरावे को यानी वार्निंग्स को, लूत अलैहिस्सलाम की कौम ने भी अल्लाह के डरावों को झुटला दिया। बेशक हमने भेजा हमने उन पर एक धमाका सिवाय आले लूत के, यानी आले लूत की फैमिली को छोड़कर बाकी सब पर अजाब आया, निजात दी हमने उनको यानी लूत अलैहिस्सलाम की फैमिली को रात के आखिरी हिस्से में बतौर नेमत हमारे पास। इसी तरह हम बदला देते हैं उससे जो शुक्र अदा करे। और अलबत्ता तहकीक उसने डराया उनको, यानी लूत अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को डराया था हमारी पकड़ से, तो वो झगड़े तंबियात पर यानी वार्निंग से उन लोगों ने बहसें की और उन लोगों ने नहीं माना। और अलबत्ता तहकीक उन्होंने बहलाया उसको उनके मेहमानों से, तो रौंद डाले हमने उनकी आँखें, तो चखो अजाब मेरा और डरावे मेरे। यानी लूत अलैहिस्सलाम के पास जो फरिश्ते आए थे इंसानी शक्ल में, तो उनके पीछे पड़ गए थे ये लोग हवस के लिए, हवस में अंधे हो गए थे, तो अल्लाह ने अजाब से उनको पकड़ लिया। और अलबत्ता तहकीक सुबह की उन पर सुबह सवेरे एक अजाब ने मुस्तकिल, तो चखो अजाब मेरा और डरावे मेरे। अल्लाह ताला अजाब को कह रहे हैं कि चखो मेरे अजाब, तुम्हारे कुफ्र और शिर्क की वजह से, नाफरमानियों की वजह से तुम पर ये अजाब आया है, तो अब चखो उसे। और अलबत्ता तहकीक आसान कर दिया हमने कुरान को नसीहत के लिए, तो क्या है कोई नसीहत पकड़ने वाला। और अलबत्ता तहकीक आए आले फिरौन के पास डरावे, उन्होंने भी झुटलाया हमारी आयात को सारी की सारी, तो पकड़ लिया हमने उनको पकड़ना ज़बरदस्त ज़बरदस्त इख्तदार वाले का। यानी फिरौन ने भी ऐसे ही मूसा और हारून को झुटलाया और उनकी दावत को भी झुटला दिया, तो अल्लाह ने उनको भी ऐसे ही पकड़ लिया, क्या अजाब के साथ पकड़ लिया और उनको गर्क कर दिया समंदर में। क्या कुफार तुम्हारे बेहतर हैं उन लोगों से, या तुम्हारे लिए कोई माफ़ी है। यानी वो कह रहे हैं कि क्या तुम्हारे लिए कोई माफ़ी है, तुम इतना क्यों नाफरमानी करते हो अल्लाह ताला की, क्यों झुटलाते हो, क्या तुम्हारे पास कोई माफ़ी नामा है, कोई एक्सेप्शन है अपनी किताबों में, पुरानी किताब सहीफ़ों में क्या लिखा हुआ है कोई। या वो कहते हैं हम सब के सब बदला लेने वाले हैं, अनखरीब शिकस्त खा जाएगा जठा और वो फेर लेंगे, पीठ फेर लेंगे। वो लोग कहते थे कि हम एक जमात हैं, हमको जो है अल्लाह ताला जन्नत ही देंगे, अच्छा बदला ही देंगे। क्या ऐसा कोई प्रूफ है या कोई दलील है तुम्हारी पुराने किताबों में लिखी हुई। फिर अल्लाह ताला बोल रहे हैं अनखरीब वो शिकस्त हो जाएंगे, बल्कि क़यामत उनके वादा की जगह है और क़यामत बहुत सख्त है और बहुत कड़वी है। बेशक मुजरिम लोग गुमराही में हैं और जुनून में हैं, जिस दिन वो घसीटे जाएंगे आग में अपने चेहरों के बल, चखो कहा जाएगा उनसे कि चखो दोजख की अजाब को लपेट को, मस दोजख की मस को यानी दोजख की आग को लपेट को, चखो अब। बेशक हमने हर चीज़ को पैदा किया, हमने उसको एक अंदाजे के साथ, और नहीं हुक्म हमारा मगर मानिंद निगाह के झपकने के, एक ही बार निगाह के झपकने के यानी अल्लाह का हुक्म ऐसा होता है जैसे निगाह झपकते ही वो फौरन हो जाता है। और अलबत्ता तहकीक हलाक किया हमने तुम्हारे जैसों को, तो क्या कोई है नसीहत पकड़ने वाला। यानी तुम इनकार करते हो, कुफर करते हो, झुटलाते हो, शिरक करते हो, तुम्हारी तरह के लोगों को हमने अजाब से पकड़ा है, क्या तुम सबक नहीं लेते, नसीहत हासिल नहीं करते इन किस्सों से।
और हर चीज उन्होंने किया उसको सहीफों में, और हर छोटा और बड़ा लिखा हुआ है। बेशक तकवा वाले बागों में होंगे और नहरों में होंगे। सच्ची इज्जत की जगह नज़दीक बादशाह, जो इख्तदार वाला है बादशाह के यहाँ, यानि जो नेक ईमान वाले हैं उन लोगों के लिए बागात हैं, नहरें हैं, इज्जत वाली जगह है। कहाँ पर इज्जत वाली जगह है उन लोगों को? जन्नत में। इख्तदार वाले बादशाह यानि अल्लाह के यहाँ उनको इज्जत वाली जगह अता की जाएगी। किन लोगों को? जो अल्लाह पर, रसूल पर ईमान लाते हैं, नेक अमल करते हैं। और जो झुठलाते हैं कुरान को, रसूल को, अल्लाह को, जो झुठलाते हैं, अल्लाह के डरावों को झुठलाते हैं, तो उनके लिए सख्त अजाब है दुनिया में भी और आखिरत में भी। और नेकोकारों के लिए इज्जत वाली जगह है जन्नत में। واخر الدعوانا ان الحمد لله رب العالمين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك اگر آپ کو ہمارے لیکچرز پسند آ رہے ہیں تو یوٹیوب پر لائک اور سبسکرائب ضرور کریں انت تدخلني رب الجنه هذا قصى ما اتمنى انت تدخلني رب الجنه هذا قصى ما اتمنى وتهبني الدرجات العليا يا ذا المنه يا رب